Hello everyone, today here I am again in front of you with a new lesson from class 11th snapshot book, and the story is all about the summer of the white horse. This story is all about two Armenian boys. First one is Aram, who is 9 year old, and the second one is Morad, who is 13 year old. They are from the Garo Galin tribe. Actually, this story is all about this tribe and these boys. The hallmark of this tribe is honesty and truth. Okay, now before going to the story, let's get a quick information about the author, which is on your screen. About the author, he was born on, means William Saroyan. William Saroyan was born on August 31st, 1908 in Fresno, California, US. He died on May 18, 1981 in the same place. Again, he was an Armenian and American novelist, playwriter and story writer. He was awarded by the Pulitzer Prize for drama in 1940, and in 1943 won the Academy Award for Best Story for the film The Human Comedy. Saroyan is regarded on the greatest writers of 20th century. So now getting the brief information about this author, now coming to the character sketch. Now just take a quick character sketch. So this is the story based on four characters, as you can see on your screen. The first character is Aram. As I told you, this is a 9-year-old Armenian boy, belongs to Garo Galian tribe, and he was a carefree and joyful kid. He was also honest and timid. But jo timid ka matlab jo hota hai, thoda sa darpok hota hai. To ye honest bhi tha aur ye darpok bhi tha. Now moving toward another leading character, that is Morad. Morad, he was a son of Zorab. Okay, again, Morad is a 13-year-old boy, belongs to the same tribe, same family, but he was the cousin of Aram, and his father name was Zorab. He was a son of Zorab. Zorab is a practical man, but when we talk about Morad, he is totally opposite to his father, right? He was the craziest person of his family, just like his uncle Khosrow. He was not so honest as his family on tribe. Now coming to the third character, that is Uncle Khosrow. He was Aram's uncle and a crazy person with a strong head. He was just an irritating and frustrating personality. He got angry quickly. Okay, now last, that is, okay, Mr. Byron. He is a farmer. So basically, if we find out, this story moves around the two leading characters. First one is Aram and the second one is Morad. Now coming to the story. Before we come to the story, let's get some word meanings of few paragraphs, or first paragraph we can say. There is a word, magnificent. Magnificent means extremely beautiful. And the second word, daybreak. Daybreak means dawn. Jab भोर का समय होता है उसे हम डॉन कहते हैं, अराउंड 4, ठीक है? उसके बाद होता है मिस्टीरियस, विच मीन्स फुल ऑफ मिस्ट्री. नाउ अरम इज अ 9-year-old बॉय, बिलोंग्स टू गैरो गालिनियन ट्राइब. ओके, सो दिस ट्राइब इज बेसिकली मेंट फॉर हिज ऑनेस्टी एंड ट्रूथ. नाउ अरम इज टेलिंग सेल्फ, राइट? जैसे कि वो खुद ही ऑथर है, वो अपनी स्टोरी खुद ही बता रहा है. सो अकॉर्डिंग टू ऑथर, अरम इज टेलिंग हिज स्टोरी बाय हिज ओन, दैट ही वाज टेलिंग कि व्हेन आई वाज 9, द लाइफ फॉर मी इज सो ब्यूटीफुल, सो वंडरफुल एंड अ लिटिल बिट मिस्टीरियस, जस्ट लाइक अ ड्रीम, है ना, एक सपने की तरह था. उसके लिए एक लाइफ बहुत खूबसूरत चीज़ थी, लेकिन थोड़ी मिस्टीरियस थी. नाउ आगे जाके जानेंगे कि वो थोड़ी मिस्टीरियस क्यों थी, बट फॉर हिम द लाइफ इज सो ब्यूटीफुल एंड लिटिल बिट मिस्टीरियस. एट दैट टाइम ही वॉज अस्लीप एंड ही वॉज ड्रीमिंग अबाउट समथिंग वंडरफुल. वो कुछ बहुत अच्छा
ड्रीम कर रहे थे, यानी सपने देख रहे थे. नाउ एट दैट टाइम मौराज शोड अप, मतलब होता है कि उसी समय पर मौराज जो है, मौराज केम एंड नॉक्ड और टैप्ड ऑन हिज विंडो. जब अरम सो रहे थे उसी समय मौराज आए, उन्होंने टैप किया विंडो पे. सो एज यू नो फ्रॉम द कैरेक्टर स्केच कि मौराज इज अ बॉय और एन एडोलेसेंट बॉय, ठीक है, ही इज इन द एडोलेसेंट एज वेयर ही इज कॉल्ड एज द क्रेजीएस्ट मेंबर ऑफ हिज फैमिली. मतलब उनको एक सनक थी, वो कभी भी कुछ भी कर सकते थे. मतलब वो कुछ करने से पहले ज़्यादा सोचते नहीं थे कि क्या सही होगा क्या गलत होगा, बट अगर उनको कोई चीज़ अच्छी लगी सो दैट्स इट, ही वॉन्ट टू डू दैट एंड ही विल डू दैट. ऐसी उनकी प्रवृत्ति थी, दिस वॉज इज कैरेक्टरिस्टिक्स हम कह सकते हैं, राइट. नाउ तो मौराद इस तरीके से थे. नाउ व्हेन ही टैप्ड, सडनली अरम गॉट अप एंड जंप फ्रॉम द बेड. व्हाट ही फाइंड, ही वॉज टोटली सरप्राइज्ड बिकॉज जो उन्होंने देखा, व्हाट ही सॉ, इट वॉज अनएबल फॉर हिम दैट इट इज पॉसिबल. अब बात ये थी कि देखा क्या था. एज आई टोल्ड यू अर्लियर कि अरम नॉक्ड एट हिज विंडो व्हेन इट्स डॉन, मींस एट इन द 4 o'clock इन द मॉर्निंग, राइट, एट 4 o'clock इन द मॉर्निंग, राइट. सो आउटसाइड इट वॉज डार्क, बट इतना उजेला था, दैट वॉज इनफ लाइट दैट द पर्सन कैन सी वॉट इज गोइंग ऑन. And he was totally surprised. Aram was totally surprised by seeing the view. What he saw, the thing he found, that Morad is with a horse. He was sitting on a horse. He was totally gone of his mind and his eyes widened up with surprise. Ki baap re, ye kya ho? What is this happening? Morad come with a horse. और वो हॉर्स आया कहाँ से? देर आर लॉट्स ऑफ क्वेश्चन इन हिज माइंड. नाउ अगेन वॉट हैपन, जब उन्होंने पाया कि मौराद बैठा हुआ है, तब वो सोचने लगे, ही स्टक टू द विंडो एंड स्टार्ट रबिंग हिज आइज. वो आश्चर्यचकित होकर के विंडो से टिक गए और विंडो से बाहर देखते हुए उन्होंने अपनी आँखों को मलना स्टार्ट किया. उनको ऐसा लग रहा था दैट दिस इज नॉट एक्चुअल, दिस इज नॉट रियल. बट एट द सेम टाइम मौराद सेज, दिस इज रियल, दिस इज एवरीथिंग इज रियल व्हाट यू आर सीइंग, ओके. सो इफ यू वांट टू राइड, अगर तुम घोड़े की सवारी करना चाहते हो, जस्ट जल्दी से बाहर आ जाओ, है ना, जल्दी से बाहर आ जाओ एंड कम विद मी, वी विल गो फॉर अ राइड, ऐसा उन्होंने कहा. नाउ Aram was so surprised, he was not able to believe that what he is seeing is actually in front of him. As he wants to say that what was his first dream, actually his dream was to ride a horse. Like this is the day when he found a horse in front of him. It's just like his dream come true. Now today is the day when he is going to ride a horse. और उसको देख करके वो इतना खुश था, जिस लाइक उसका एक सपना पूरा होने वाला था, क्योंकि उसका हमेशा से एक सपना था कि वो घोड़े पर सवारी करे. और आज शायद उसका वो सपना पूरा होने वाला था, क्योंकि उनको ऐसा लग रहा था, क्योंकि वो ही आज एक दिन था जब घोड़े के साथ मौराद उनके सामने खड़ा था. नाउ द इन द नेक्स्ट पैरा अगेन आरम इज टेलिंग दैट एज वी बिलोंग टू अ पुअर फैमिली, राइट, एंड एज वी बिलोंग टू द फैमिली जस्ट कि हम बहुत गरीब होते थे, तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस थे. कॉन्सिक्वेंसेस मतलब रिजल्ट, उसके अगेंस्ट एक रिजल्ट आ रहा था कि मैं विश्वास नहीं कर पा रहा था देखते हुए भी कि दिस इज द सेम thing which I am watching, what I am watching, this is the thing what I am seeing, right, ye wahi cheez hai jo main dekh raha hu. He was totally surprised.
Now, he added on that we belong to the Garugalian family and from 11th centuries, ठीक है, our family is poor, right? और सबसे बड़ी बात, the thing about the family is, their hallmark is the honesty and trust. And for that, they always think that they are the wealthiest person. Wealthiest मतलब सबसे rich. Because they are honest, they are trustworthy, right? Just because of this, वो हमेशा ये सोचते थे, मतलब उनकी tribe हमेशा ये सोचती थी कि वो इस दुनिया के सबसे richest, the wealthiest person है इस मामले में. Now, the basic thing is, the Garugalian tribe is that much poor. कि उनको कभी कभी ये भी नहीं पता होता था कि फ्रॉम वेयर दे विल गेट देयर फूड, राइट, बट देन ऑल्सो एवरी टाइम दे फाउंड देयर फूड. मतलब उनके पास ऐसी कोई रिसोर्सेस नहीं थे, लग्जीरियस लाइफ नहीं था, ऐसे बहुत अच्छी चीज़ें नहीं थी, बस उनके लिए खाना और जीवन बिताना ही एक ज़िंदगी जीने का तरीका था और कुछ नहीं था. और एक हॉर्स होना एक बहुत बड़ी बात थी, वो भी इतना ब्यूटीफुल हॉर्स होना. ही वॉज टोटली सरप्राइज एंड ही वॉज नॉट एबल टू एक्सप्रेस हिमसेल्फ कि अब मैं क्या करूं, राइट. नाउ एट द सेम टाइम वो ये सोचने लगते हैं कि जब मेरी फैमिली इतनी पुअर है कि हमारे पास खाने के लिए पैसे नहीं होते हैं, इवन हमारे जो एंसेस्टर्स हैं या सीनियर लोग हैं, हमारे घर के बड़े बुजुर्ग हैं, वो तक ये नहीं जानते कि ये इतनी गरीबी क्यों है, देन ऑल्सो हाउ मोराद मैनेज्ड टू ब्रिंग अ हॉर्स, इट इज नॉट पॉसिबल फॉर हिम टू ब्रिंग अ हॉर्स. सो इन दिस वे ही वॉज थिंकिंग अलॉट. Again, Maharaj says, if you want to ride it, just make it quick. We don't have that much of time, right? So, yahan par jo Aram hai, he says, wait, let me wear my shirt. Mujhe meri shirt pehne do and I will come with you. Aur uske baad unhone fatafat shirt pehni and he jumped from the window on the yard. ठीक है, और उसके बाद वो हॉर्स पे चढ़ गए एंड बोथ ऑफ देम वेयर गोइंग फॉर राइड. लेकिन उससे पहले जो मुराद है उससे अरम ने एक सवाल पूछा था. उन्होंने पूछा, अरम डिड यू टेल मी वेयर फ्रॉम वेयर यू ब्रॉट दिस हॉर्स, क्या तुम मुझे बता सकते हो कि तुमने हॉर्स कहाँ से लाया है, क्या तुमने ये चोरी किया है. सो वहाँ पर जो है मुराद का एक ही आंसर था, इफ यू वॉन्ट टू राइड जस्ट क्विकली मेक इट अप बिकॉज वी डोंट हैव दैट मच ऑफ टाइम. तो इतना सुनने के बाद आरम वॉज क्लियर अबाउट हिज व्यूज कि नहीं, मुराद ने कहीं ना कहीं से इसे चोरी किया. एंड ही वॉज नॉट रेडी, एक्चुअली ही वॉज कन्विंसिंग himself कि नहीं ये चोरी नहीं हो सकती, दिस इज नॉट अ स्टीलिंग, दिस इज नॉट अ काइंड ऑफ स्टीलिंग. अगर हम कहीं से पैसे चुराते, इफ़ वी स्टील मनी फ्रॉम समवेयर एल्स, तो दिस विल बी कॉल्ड एज स्टीलिंग. बट नाउ वी हैव कीपिंग अ हॉर्स और एंड वी आर नॉट गोइंग टू सेल इट, ठीक है, फॉर फ्यू मंथ्स और फॉर सम डेज वी हैव केप्ट इट, है ना, बिकॉज मनी लेने के बाद हम क्या करते हैं, उसको अपने ऊपर खर्च कर देते हैं, उसको एक्सपेंस कर देते हैं, उसको स्पेंड कर देते हैं, अपने एक्सपेंसेस में इंक्लूड कर लेते हैं, तो वह चोरी कहलाती है. बट नाउ वी आर हैविंग अवर हॉर्स एंड वी आर नॉट गोइंग टू डू इट वॉट, वी आर नॉट गोइंग टू सेल इट टू अनदर पर्सन. ये बस इसीलिए कह रहे थे, ही वॉज ट्राइंग टू कन्विंस हिमसेल्फ बिकॉज उन दोनों का ड्रीम था, है ना, उन दोनों का ड्रीम था टू राइड अ हॉर्स. दे आर सो पैशनेटेड टूवर्ड्स राइडिंग अ हॉर्स. एक्चुअली अरम ऑल्सो एडेड ऑन कि आई वॉज एबल टू सी हिम मीन्स able to see horse, right, and I also can sense the breathing
ऑफ हॉर्स. ऑल्सो वन थिंग, आई कैन स्मेल द हॉर्स, आई कैन स्मेल द ब्यूटी ऑफ द हॉर्स. देन ऑल्सो ही वॉज नॉट रेडी फॉर दिस टू बिलीव कि ये हॉर्स मेरे सामने है और मौराद इसे चोरी करके लाया है. सो देन ही मेड हिज माइंड एंड जंप फ्रॉम द विंडो टू हिज यार्ड एंड देन ही जस्ट लिफ्टेड अप हिमसेल्फ एंड सैट ऑन द हॉर्स बिहाइंड द मौराद. राइट, वो मौराद के पीछे बैठ गए एंड दे फ्रॉम देयर दे स्टार्टेड द राइडिंग आफ्टर सम टाइम. ओके, सो ही लीप्ड आउट एंड सैट ऑन बिहाइंड ऑफ मौराद. लेकिन इससे पहले वो यही सोच रहा था कि इट इज़ नॉट पॉसिबल कि मौराद हैज़ डन इट बिकॉज ही बिलोंग्स टू द सेम फैमिली और ट्राइब जो कि ऑनेस्टी और ट्रस्ट के लिए जानी जाती है, उनका हॉलमार्क है. राइट, ये और वो ये भी ऐड करता है अपने सोचने में कि जो हमारी ट्राइब है वो हमेशा से ये सोचती आई है कि हम किसी को भी कभी भी कोई भी नुकसान नहीं पहुंचा सकते. इवन हमारे ट्राइब का कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं होगा जो कि डिसऑनेस्ट होगा और किसी को क्या करेगा, फूल बनाएगा. सो आगे कंटिन्यू करते हैं कि वो जब जाने लगा, वो दोनों जाने लगे, आगे एड ऑन करते हैं अरम कि उस समय वो लोग कहाँ रहते थे. एट दैट टाइम दे लिव्ड एट द एज ऑफ द टाउन ऑन वॉलनट एवेन्यू. ठीक है, वॉलनट एवेन्यू नाम के शहर के किसी अंत पर वो लोग रहते थे, किसी कॉर्नर में वो लोग उस समय रहते थे. राइट, और वहीं पे क्या था, उन्हीं के घर के पीछे एक गांव बसा हुआ था. राइट, जहाँ पे वाइनयार्ड्स थे, जहाँ पर ऑर्चर्ड्स थे, जहाँ पे इरिगेशन डिचेस थे और जहाँ पर कंट्री रोड्स थी. वाइनयार्ड्स उस जगह को कहते हैं जहाँ पर अंगूर की खेती होती है टू प्रिपेयर वाइन. ओके, दूसरी चीज़ ऑर्चर्ड, ऑर्चर्ड मतलब बगीचा होता है. थर्ड चीज़ इरिगेशन डिचेस, तो इन खेतों में पानी देने के लिए या सिंचाई के लिए जिस तरह की नलियों का इस्तेमाल किया जाता है उसे हम इरिगेशन डिचेस कहते हैं. एंड कंट्री रोड्स भी थे, कंट्री रोड्स शहरों की या गांवों के रोड्स भी थे. ही ऑल्सो एडेड ऑन कि विद इन 3 मिनट्स और आफ्टर 3 मिनट्स वो कहाँ पहुँच गए, ओलिव एवेन्यू पहुँच गए थे. और जैसे ही वो ओलिव एवेन्यू पहुँचते हैं, क्विकली ही फाउंड दैट कि हॉर्स स्टार्टेड ट्रॉटिंग, मतलब हॉर्स जो है उसकी गति थोड़ी तेज़ हो गई. ट्रॉटिंग जो होती है, जब हॉर्स जिस तरीके से दौड़ते हैं, राइट, उस तरीक़ों को हम ट्रॉट कहते हैं और वो वॉकिंग से थोड़ा स्पीडली होती है. ओके, सो उस समय अब वो अपनी फीलिंग शेयर कर रहे हैं कि हाउ ही वॉज फीलिंग एट दैट टाइम. आप लोग भी इमेजिन कर सकते हैं कि जिन लोगों ने भी घुड़सवारी ट्राई की है, घोड़ा कितना तेज़ गति से दौड़ता है, उस समय जो फ्रेश एयर उनके चेहरे पर लग रही थी, राइट, उनको फील हो रही थी, फ्रेश एंड हेल्दी एयर हम बोल सकते हैं, उनको बहुत अच्छा लग रहा था. एट दैट टाइम दे वर फीलिंग दैट दे आर इन द हेवन, उनको ऐसा महसूस हो रहा था. वाई, बिकॉज एट दैट टाइम their dreams came true, उनके जो सपने थे, जो क्योंकि वो लोग क्या थे, बहुत desires थे. एक शब्द है आप लोगों के बुक में longing, longing का मतलब होता है strong desire. So उनकी बहुत strong desire थी, right? इतनी strong desire थी किसी घोड़े को ride करने की. और आज वो strong desire क्या हो रही थी, उनकी वो strong desire जो थी वो fulfill हो रही थी. So just because of that they were so happy, so glad, and they were enjoying the moment at the same time. Aram said that we were feeling fresh air on our face and we were enjoying that fresh air and the scenery at the same time. Right, so wahan pe jo maurat tha, mauraz itna khush ho gaya tha, mauraz was that much happy kyunki as he is called the क्रेजीएस्ट पर्सन ऑफ अ फैमिली. राइट, सो उसने क्या किया, उसने इस खुशी में गाना गाना शुरू कर दिया दैट ही इज राइडिंग अ हॉर्स इन अ सुपर स्पीड एंड टुडे हिज ड्रीम केम ट्रू. राइट, इसलिए वो गाना गाना स्टार्ट कर दिया. एक्चुअली ही एडेड ऑन, एक्चुअली ही इज नॉट सिंगिंग, ही वॉज रॉरली,
ही वॉज रोरिंग. रोरिंग मतलब दहाड़ना. आप लोगों ने एक सीरियल देखा होगा टीवी पे, उसमें कार्टून नेटवर्क पे, वहाँ पे मैं हूँ जियान, मैं हूँ बड़ा ताकतवर, जैसे वो गाता है ना, फॉर एग्जाम्पल उसी टाइप का कुछ वो गाना गा रहा था, राइट. सो यहाँ पे जो मोराद था, मोराद स्टार्टेड सिंगिंग, राइट, एक्चुअली वॉज नॉट सिंगिंग, ही वॉज रोरिंग. नाउ अगेन आराम इज टेलिंग अबाउट मोराद कि जैसे हर फैमिली में, हर फैमिली में एक क्रेजी स्ट्रीक होता है, राइट, वैसे ही मोराद जो है, मोराद वॉज कंसीडर्ड एज ए नेचुरल डिसेंडेंट ऑफ द सेम, राइट, बिफोर द अंकल एंड बिफोर हिम अंकल खोसरो वॉज द क्रेजीएस्ट पर्सन ऑफ द सेम फैमिली. नाउ मैम, ये जो वर्ड्स आप बोले हैं उसका मीनिंग क्या है? ऑब्वियसली कोई भी पूछेगा. सो यहाँ पे जो क्रेजी स्ट्रीक है, क्रेजी स्ट्रीक का मतलब होता है ऐसा पर्सन जो कभी भी कुछ भी कर सकता है, राइट. और दूसरी चीज़ यहाँ पे मैंने कहा नेचुरल डिसेंडेंट. नेचुरल डिसेंडेंट मतलब एक अंशवाद होता है, एक वंशवाद होता है, तो उस वंश में जो चीज़ें चलती हैं, राइट, उस वंश की कैरेक्टरिस्टिक्स को आगे फॉलो करने के लिए, तो उस जो गारो गलानियन ट्राइब था उसमें ये क्रेजीनेस किसी किसी में पाया जाता था. तो जो मोराद है, ही वॉज द नेचुरल डिसेंडेंट फॉर द ट्राइब फॉर क्रेजीनेस. और उसके पहले जो थे वो अंकल खोसरो थे. नाउ कमिंग टू अंकल खोसरो, उनके इंट्रोडक्शन पे आते हैं कि अंकल खोसरो कौन थे. सो अंकल खोसरो जो थे, ही वॉज अ टॉल हैंडसम मैन यू कैन से, बट विथ अ स्ट्रॉन्ग माइंड. ही इज अ टोटल फ्यूरियस पर्सन, राइट. और दूसरी चीज़, ही इज़ फ्यूरियस इन टेम्पर, मतलब शॉर्ट टेम्पर हम कह सकते हैं, बहुत जल्दी गुस्सा आने वाला होता है, बहुत इरिटेटिंग होते हैं, उसके बाद सो इम्पेशेंट होते हैं, मतलब वो बहुत जल्दी किसी भी चीज़ को लेकर के इरिटेटिंग हो जाते हैं, बहुत जल्दी कोई भी डिसीजन लेने में इम्पेशेंट हो जाते हैं, उनके पास पेशेंस की कमी होती है. अब उनके फिज़िकल अपीयरेंस पे जाएं तो उनका फिज़िकल अपीयरेंस बताते हैं कि वो एक टॉल पर्सन थे, हैविंग विथ स्ट्रॉन्ग हेड, हैविंग ब्लैक हेयर्स ऑन हिज हेड, राइट. और उनकी जो मूछें थी, हिज मसाज, इट इज़ फेमस एंड लार्जेस्ट इन द सैन जोकिन वैली. जो वैली थी सैन जोकिन वैली, वहाँ पर सबसे बड़ी मूछें उन्हीं की थी, और उनको शायद उन्हीं पर ताव भी था, और थोड़े से इरिटेटिंग और फ्रस्ट्रेटिंग और क्रेजी काइंड ऑफ पर्सन वो थे, राइट. तो दिस इज़ अबाउट अंकल खोसरोव, कि ये जो थे वो इस तरीके थे. अब ना उनके बिहेवियर की बात करें, कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें, तो वो इतने इरिटेटिंग और फ्रस्ट्रेटिंग थे, हमेशा नाराज़ हो जाते थे छोटी छोटी बातों पर, वो इस तरीके से थे. और उनका एक स्टेटमेंट था जो हमेशा वो ऐड करते थे, और लोगों को, ही कैन स्टॉप द पीपल इन द मिडल ऑफ टॉकिंग बाय रोरिंग. क्या रोर करते थे? उनका एक स्टेटमेंट होता था हमेशा, इट इज़ नो हार्म, पे नो अटेंशन टू इट, कुछ नहीं होगा, ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं. वो ऐसा बोलकर सभी लोगों को क्या करते थे? चुप करा दिया करते थे, और कहीं भी किसी की बात सुनने के लिए तैयार नहीं होते थे. नाउ एक बार का सीन जो है, एक सीक्वेंस है, वो आराम शेयरिंग इन दिस स्टोरी. ही टोल्ड दैट हिज सन आरक, मीन्स अंकल खोसरो के जो बेटे हैं आरक, राइट, He just came running, crossing 8 blocks, ठीक है, to him. कहाँ आए वो? 8 घरों को छोड़कर बार्बर की दुकान में, बार्बर की शॉप में. अंकल खुसरो क्या करा रहे थे? He was getting trimmed his mustache. वो अपनी मूँछों को सेट करा रहे थे, right? And he was so panic. आरक वॉज सो पैनिक, वो बहुत परेशान था, एंड ही वॉन्ट्स टू टेल हिज फादर कि पापा कुछ हुआ है. सो ही वॉज सो पैनिक, उनको बहुत ही फ्रस्ट्रेटिंगली, इरिटेटिंगली उन्होंने देखा, मिस्टर खोसरोव ने देखा, अंकल खोसरोव ने देखा अपने बेटे को, एंड जस्ट उन्होंने एक साइन के रूप में पूछा अपनी जो ब्रोज हैं उनको ऊपर करके कि वॉट हैपेंड. आरक उनको बताते हैं कि हमारे घर में आग लग गई है, राइट, कि आवर हाउस वॉज ऑन फायर. बट एट दैट टाइम अंकल खोसरो सेड,
लेट इट बी, इट इज नो हार्म, पे नो अटेंशन टू इट. और इतना बोल करके ही स्टिल कंटिन्यूड विथ हिज ट्रिमिंग हिज मुसाज, वो अपने मुसाज को ट्रिमिंग करने में कंटिन्यू कर दिए. नाउ द बार्बर्स वर सो पैनिक कि अरे बाप रे व्हाट इज गोइंग ऑन, देयर हाउस वाज ऑन फायर एंड दिस पर्सन इज गेटिंग ट्रिम्ड हिज मुसाज, ऐसे कैसे हो सकता है, हाउ इज इट पॉसिबल. सो अगेन ही ट्राई टू मेक हिम अंडरस्टैंड, ट्राई टू मेक अंकल खोसरो अंडरस्टैंड कि सर आपके घर में आग लग गई है. बाय लिसनिंग दिस स्टेटमेंट अंकल खोसरो गॉट एंग्री, राइट, ही गॉट सो फ्यूरियस एंड ही रोड, और वो जोर से चिल्लाए, जोर से गजरे, इट्स इनफ, कह दिया ना, बस हो गया, ऐसा उन्होंने कहा. और वन द स्टेटमेंट ही एडेड ऑन, इट इज नो हार्म, पे नो अटेंशन टू इट, कुछ नहीं होगा, ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है. इन दिस वे क्या हुआ कि उन्होंने, उनका घर जब जल रहा था तभी भी उस पर उन्होंने ध्यान नहीं दिया. सो दिस वॉज द थिंग एंड दिस वॉज द फिजिकल अपीरियंस एंड कैरेक्टर स्केच ऑफ अंकल खोसरो. ठीक है, नाउ मूविंग टूवर्ड्स द स्टोरी. सो मोराद was the same craziest person just like him and was considered as the natural descendant to the family. और वो अपने family के natural descendant की तरह ही behave करते थे. So मोराद ऐसे क्यों थे, मोराद जो थे just अंकल खोसरो वैसे थे, इसलिए उन्हीं की तरह के थे. I had told you earlier कि वो किनके बेटे थे, that he was the son of Zorab, right? And Zorab was a प्रैक्टिकल मैन, वो एक आम आदमी की तरह सोचते थे और आम निर्णय लिया करते थे. बट ही वॉज द क्रेजीएस्ट पर्सन जस्ट लाइक अंकल खोसरो. ठीक है, अब आप बोलेंगे कि ये से कैसे. सी समटाइम्स वॉट हैपन कि फ्लैश और ब्लड एक होने पर भी जो स्पिरिट है, जो सोल है, वो एक नहीं हो पाती. बोथ सन एंड फादर are totally opposite to each other, right? जहाँ father एक practical person है, एक समझदार person है, where in the same place the son is the craziest person, he can do anything anytime, right? This kind of person, just because क्योंकि वो soulfully अपने father से थोड़ा different थे, वो अपने family के natural descendant थे, मतलब अपने tribe के Garo-Ghalinian tribe के natural descendant थे, और उस कारण से because of that reason only जो उनमें वो craziness आई थी just because of that tribe में वो थी, that's why. ठीक है, अब हम देखते हैं कि Garo-Ghalinian फैमिली में ये क्रेजीनेस किस तरीके थी. द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द वेरियस काइंड ऑफ स्पिरिट ऑफ अवर ट्राइब हैड बीन फ्रॉम द बिगिनिंग कैप्रियस एंड वैग्रेंट. ये एक लाइन जो है वो आपकी बुक में दी हुई है जो कि उनके ट्राइब से रिलेटेड है. सी कैप्रियस का जो मीनिंग होता है वो है चेंजिंग सडनली एंड क्विकली विमिस्कल, और वैग्रेंट का मीनिंग होता है वंडर, राइट. सो अब इनके अगर हम हिंदी मीनिंग्स देखें तो कैप्रिसियस का मीनिंग होता है कि अपने मूड स्विंग्स जल्दी जल्दी आते हैं ना, या जल्दी जल्दी डिसीजंस लेने में परिवर्तन करते हैं, वो होते हैं चेंजिंग सडनली क्विकली, राइट. और उसी तरह वैग्रेंट मतलब वंडर, मतलब आवारागर्दी करना या बहुत घूमना फिरना. तो इस तरीके से जो उनकी ट्राइब थी, उनकी ट्राइब में इस तरीके के जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेरियस काइंड ऑफ स्पिरिट्स था या इस तरह के कैरेक्टरिस्टिक्स थे, वो शुरू से ही चले जा रहे थे. इसलिए मोराद को नेचुरल डिसेंडेंट कहा गया था आफ्टर अंकल खोसरो, राइट. नाउ अब क्या हुआ एंड उसके बाद क्या हुआ, ही सेइंग दैट वी रोड मतलब वो राइड करते चले गए, और कब तक राइड करते चले गए, जब तक घोड़ा दौड़ता रहा, अप टू द जब तक घोड़ा दौड़ता रहा. नाउ आफ्टर सम टाइम मोराद सेड, नाउ यू गेट डाउन फ्रॉम हियर बिकॉज आई वॉन्ट टू राइड इट अलोन. तुम क्या करो, तुम घोड़े पर से उतरो क्योंकि अब मैं इसे चलाऊंगा. एट दिस टाइम अगेन
अरम वॉज सरप्राइज कि वाई ही सेइंग लाइक दैट कि वो अकेला चलाएगा, बट ही हैज़ नो आंसर फॉर इट. सो आई आस्क जस्ट अ क्वेश्चन, विल यू गिव वन चांस टू मी सो दैट आई कैन ऑल्सो राइड इट अलोन. मतलब क्या मुझे भी एक चांस मिलेगा ताकि मैं अकेले इसको राइड कर सकूं? बिकॉज आई ऑल्सो वॉन्ट टू राइड इट अलोन, क्योंकि मैं भी इसको अकेले ही राइड करना चाहता हूँ. उस पर अरम कहता है, इट डिपेंड्स ऑन द हॉर्स, ये हॉर्स पे डिपेंड करता है वेदर ही विल लेट यू राइड और नॉट, अगर वो तुम्हें अपने पर राइड करने देगा या नहीं. उस पर अरम कहता है, ही विल लेट मी राइड, वो मुझे अपने ऊपर राइड ज़रूर करने देगा. यू डोंट वरी अबाउट इट, वो मुझे क्या करने देगा, खुद पर राइड करने ज़रूर देगा. इस चीज़ को देखकर मोराद अगेन कहता है, आई जस्ट सेड दिस फॉर यू फॉर द सेक ऑफ योर सेफ्टी, बस तुम्हारी सेफ्टी को देख करके मैं ये कह रहा था, बाकी मेरा कोई उद्देश्य नहीं है. बट लेट अस होप, सो गेट डाउन, प्लीज़ गेट डाउन फ्रॉम हियर. सो वहाँ से ऐसे रिक्वेस्ट करते हुए कहता है कि प्लीज़ यहाँ से उतर जाओ. नाउ आरम सेड, ऑल राइट आई एम गेटिंग डाउन, बट यू रिमेंबर दैट यू हैव टू गिव मी वन चांस एट लीस्ट टू राइड इट अलोन. सो अगेन मोराद सेड, ओके आई विल गिव इट टू यू, बट यू नो ना दैट आई हैव अ वे टू हैंडल द हॉर्स, क्योंकि तुमको पता है ना मुझे हॉर्स को राइड करना या चलाना या उसको हैंडल करना आता है. सो इसमें जो अरम है अगेन ऐड करते हुए कहते हैं, उनके बदले में कहते हैं, उसके आंसर के बदले में, मेरे पास भी सेम वे है, आई ऑल्सो नो हाउ टू राइड इट. देन मोराद सेड, ओके ऑल राइट यू विल डू दिस, ठीक है यू विल राइड इट अलोन, बट लेट मी राइड वंस अलोन, तो मुझे एक बार क्या करने दो, हॉर्स को राइड करने दो. तो जैसे ही अरम नीचे उतरते हैं, मोराद क्या करता है, मोराद जो है किक्ड हिज हील्स इनटू हॉर्स, वो अपने हील्स को किस में किक करते हैं, हॉर्स में किक करते हैं. उससे क्या हो जाता है, द हॉर्स स्टूड विथ हिज हिंड लेग्स, वो अपने पीछे के पैरों पर क्या हो जाता है, खड़ा हो जाता है एंड स्नॉटेड. स्नॉटेड का मीनिंग होता है हिनहिनाना, और इंग्लिश में हम इसे कहते हैं ब्रीदिंग इन पफ्ड, ठीक है. वो जिस तरीके की आपने आवाज़ सुनी होगी उसे हम इंग्लिश में स्नॉटेड कहते हैं, और उसे हिंदी में कहते हैं हम पफ्ड. तो वो क्या करता है, घोड़ा हिनहिनाता है एंड ही बर्स्ट इन ए फसी एंड स्पीड अप, और क्या होता है, वो इतनी तेज़ दौड़ लगाता है कि वो कुछ मिनटों में दिखना ही बंद जाते हैं. अब बात आती है कि मोराद कहाँ कहाँ जाता है. तो मोराद जो है रेस करता है हॉर्स को एक्रॉस द ड्राई गार्डन. सबसे पहले वो सूखे एक्रॉस द ड्राई ग्रास, सबसे पहले वो क्या करता है, सूखे मैदान में लेके जाता है. उसके बाद कहाँ लेके जाता है, इरीगेशन डिचेस में. उसके बाद वो जो है सिंचाई वाली नलियों में लेके जाता है, और उन सिंचाई वाली नलियों को जब वो क्रॉस करते रहता है, उसी समय क्या होता है कि शायद वो लोग भीग जाते हैं एंड विद इन 5 मिनट्स दे रिटर्न, और 5 मिनट में वो लोग रिटर्न होते हैं ड्रिपिंग वेट. कैसे, पानी उनसे टपकता रहता है, राइट, उनसे पानी क्या होता है, टपकता रहता है, वो इतने भीग जाते हैं. At the same time, the sun was coming up. तभी क्या होता है, सूर्योदय यानी मॉर्निंग टाइम हो जाता है, डॉन अब ख़त्म हो चुका था, अब सनराइज हो रहा था, द सन वॉज कमिंग अप. नाउ वो क्या कहते हैं, अरम मोराद को कहते हैं कि नाउ यू गेट ऑफ फ्रॉम द हॉर्स, आई विल राइड इट. वहाँ पर मोराद उतर जाते हैं एंड अरम स्टार्टेड राइडिंग. Actually, he didn't start riding. He just sat on the horse, but he don't know what to do. At that time, Morad said, "Arey, bhai, hit with your heels into the horse just before the whole world wake up." बोलते हैं, horse को hit करो from your heels इससे पहले कि पूरी दुनिया जाग जाए, right? पूरी दुनिया जाग जाए और ये जान जाए कि हम घुड़सवारी कर रहे हैं. इतना सुन करके वो क्या करते हैं, अरम अपने हील से उसको हिट करते हैं. अगेन द सेम थिंग हैपन, वॉट सेम थिंग, द हॉर्स अगेन स्टूड
ऑन हिज हिंड फीट्स, राइट, हिंड लेग्स हम कह सकते हैं, हिंड लेग्स, एंड ही अगेन स्नॉर्टेड एंड ही स्टार्टेड रनिंग. एक्चुअली जब वो राइड कर रहे थे द अरम, है ना, अरम को ये पता ही नहीं था हाउ टू राइड अ हॉर्स. सो अब उसको कंट्रोल कैसे करना है वो यही नहीं जान पा रहे थे. तब आइए देखते हैं कि उन्होंने किस तरीके से घोड़े को कंट्रोल किया. उन्होंने घोड़े को कंट्रोल भी किया या घोड़े ने उन्हें कहीं पटक दिया, आइए जानते हैं स्टोरी में आगे. नाउ देयर इज अ फीलिंग ऑफ अरम. He added on कि it was a very awful moment जब उसे ये लगा कि उसे घोड़ा चलाना नहीं आता था. It was so, feeling so awful that he was not knowing how to ride a horse. इसके बाद ही उनको मोराद ने गाइड किया था कि you have to hit the muscle of a horse and then you can take him for riding. और उसके बाद वो सीन होता है जब अरम उनकी मसल्स पे हिट करते हैं हॉर्स के और हॉर्स अगेन अपने हिंड लेग्स पे स्टैंड करते हैं, स्टूड होते हैं और उसके बाद ये अगेन स्नॉर्टेड एंड और फिर वो दौड़ने लग जाते हैं. हम वहाँ पर थे जब अरम ने ये फाइंड आउट किया कि ही वॉज नॉट नोइंग वॉट टू डू नाउ, अब किस तरीके से घोड़े को कंट्रोल करें, राइट. सो घोड़े को कंट्रोल करना उनको नहीं आता था. ही वॉज नॉट नोइंग देम नोइंग दिस थिंग एट ऑल, राइट. सो वहाँ पे क्या हुआ, इंस्टेड ऑफ टेकिंग हिम अक्रॉस द फील्ड्स, वो क्या किया ऑन द रोड्स, उन्होंने क्या किया, घोड़े ने खुद से ही अपनी दिशा पकड़ ली एंड ही वेंट टूवर्ड्स द वाइन यार्ड्स. जो वाइन यार्ड्स है, कहाँ थी ये वाइन यार्ड्स, जो वाइन यार्ड्स थी वो दिक्रम हल्बियन में थी, वाइन यार्ड्स थी. वहाँ पर जो घोड़ा था, द हॉर्स लीप्ड ओवर 7 वाइन यार्ड्स बिफोर अरम फेल डाउन. इससे पहले कि अरम गिरते, उससे पहले ही जो घोड़ा था उन्होंने 7 वाइन यार्ड के ऊपर से छलांग लगा चुकी थी, राइट. और उसके बाद हुआ, उसके बाद भी वो रुका नहीं घोड़ा, ही कंटिन्यूड रनिंग एंड फाइनली अरम क्या हुए, गिर गया, अरम फॉल डाउन. वहाँ से मोराद दौड़ते हुए आते हैं, ही जस्ट केम रनिंग एंड ही शाउटेड ऑन अरम, आई एम नॉट वरीड ऑल अबाउट यू, यू नो आई एम वरीड अबाउट आवर हॉर्स, कि हमारा घोड़ा कहाँ गया, बिकॉज नाउ द होल वर्ल्ड वॉज अवेक, और हमें जल्दी घोड़ा ढूंढना पड़ेगा, वी हैव टू फाइंड इट क्विकली वेयर इट इज. डू वन थिंग, मोराद ने कहा, डू वन थिंग, तुम यहाँ सर्च करो, यू सर्च द हॉर्स दिस वे एंड आई विल सर्च द हॉर्स दैट वे. अब कौन किस तरफ गया, ठीक है. नाउ अरम कंटिन्यूड हिज सर्चिंग डाउन टूवर्ड्स द रोड और मोराद कहाँ चले गए, मोराद वेंट टूवर्ड्स द फील्ड्स टू फाइंड द हॉर्स. आफ्टर हाफ एन आवर He found the horse in a good position. He found the horse near the irrigation ditch. और उसके पहले उन्होंने एक और बात कही थी अरम से कि if you find the horse, ठीक है, be kind with it, क्योंकि तुमको घोड़े ने गिरा दिया है, so इसका मतलब ये नहीं कि उसको मारोगे. Try to be kind with it and I am nearby you. Tell me where the horse and you are. फाइनली कौन उसको खोज लेता है, जो फाइनली जो है सर्च कंप्लीट होती है मोराद की, एंड मोराद वॉज एबल टू फाइंड द हॉर्स नियर बाय द इरीगेशन डिचेस, राइट, ही फाउंड इट देयर. नाउ ही टुक हिम नियर द अरम एंड आस्क हिम टू जम्प ऑन एंड सिट बिहाइंड हिम बिकॉज ही एडेड ऑन द वन मोर थिंग, कि देखो नाउ द होल वर्ल्ड इज अवेक नाउ, बिफोर वी कॉट लेट्स हाइड दिस हॉर्स समवेयर एल्स. तो यहाँ पे अरम क्वेश्चन करते हैं कि तुम छुपाने की बात कर रहे हो, वेयर वी विल हाइड हिम, हम इसे कहाँ पर हाइड करेंगे, वॉट वी विल डू, हम क्या करेंगे. सो वो कहते हैं हम इसे किसी अच्छी जगह पर छुपा देंगे. At that time, Aram was very sure
कि मुराद उस घोड़े को कहीं ना कहीं छुपा देंगे एंड ही विल नेवर रिटर्न इट टू द पर्सन टुमारो ओनली, कल या परसों में तुम वो उस घोड़े को रिटर्न नहीं करेंगे. ही आस्क्ड अ क्वेश्चन टू मुराद, मुराद विल यू प्लीज टेल मी कि ये जो घोड़ा है फ्रॉम व्हेन यू आर राइडिंग दिस हॉर्स, क्योंकि अब तक उसने ये फाइंड आउट कर लिया था कि जो हॉर्स है उसको राइड बहुत अच्छी तरीके से मुराद कर रहा था. सो ही गेस्ड कि ये इतनी फिनिशिंग एक दिन में तो नहीं आई होगी, कम से कम कुछ समय तो हुआ है ये मुराद के पास ये घोड़ा पाया जा रहा है. पहले वो क्वेश्चन पूछते हैं कि ये घोड़ा तुमने कब चोरी किया. उस पर मुराद अपनी ब्रो को ऊपर करते हुए कहते हैं, हु टोल्ड यू दैट आई स्टोल दिस हॉर्स. फिर वो कहते हैं, ओके लीव इट, आई जस्ट वॉन्ट टू आस्क दिस कि तुम कब से इस घोड़े पर राइड कर रहे हो. इन दैट सेंस मुराद कहते हैं, फ्रॉम दिस मॉर्निंग एज यू कैन सी यू वॉज ऑल्सो विथ अस राइट. हाँ, सो इस पर आरम कहते हैं, आर यू सीरियस, क्या तुम सच कह रहे हो. तो उस पर मुराद कहते हैं, नॉट ऑफकोर्स, ये घोड़ा मेरे पास लास्ट 1 month से है, लेकिन इफ वी कॉट बाय समवन एल्स और समवन फॉन्ड अप विद दिस हॉर्स, फॉन्ड अस विद दिस हॉर्स, तो हमें एक ही आंसर देना है कि हमारे पास ये घोड़ा आज सुबह से है. डिड यू गेट माय पॉइंट, डिड यू अंडरस्टैंड थिंग. इस तरीके से मुराद ने अरम को समझाने की कोशिश की कि अगर वो किसी से पकड़े जाते हैं, कोई जान पहचान का व्यक्ति उनको मिल जाता है और कोई पूछता है कि ये घोड़ा कहाँ से आया, बिकॉज दे बिलोंग टू गैरो गैलियन फैमिली द ट्राइब एंड द ट्राइब वॉज सो पुअर, द पीपल बिलोंग्स टू दैट ट्राइब वेर सो पुअर, दे आर नॉट एबल टू हैव अ हॉर्स. This beautiful horse, it is not possible at all for all of them. So, इसलिए जब अगर हम कभी गलती से पकड़े भी जाते हैं अभी इस समय, तो हमें एक ही आंसर देना है. एंड डिफरेंस मस्ट बी नॉट देयर इन बिटवीन आर आंसर्स, हमारे आंसर्स में कोई डिफरेंस नहीं आना चाहिए. आंसर शुड बी वॉट, आंसर शुड बी दैट कि ये जो घोड़ा है वो आज हमारे पास सुबह 4 बजे से राइड, और हम इस पर 4 बजे से सवारी कर रहे हैं, उसके अलावा हमें कुछ नहीं कहना है. और क्योंकि मुराद ये अच्छी तरीके से जानते हैं कि अरम को भी बहुत डिज़ायर थी, अरम वॉज ऑल्सो लॉन्गिंग अबाउट राइडिंग अ हॉर्स, दैट वाई क्या हुआ था, उन्होंने इस घोड़े को आज सुबह 4 बजे ही अरम के पास लेके आए थे, जस्ट ओनली फॉर दिस, बिकॉज ही नोज दैट उसकी कज़िन को भी बहुत इंटरेस्ट है, उसकी भी डिज़ायर है कि एक हॉर्स को राइड करे जस्ट लाइक हिम, जैसे कि मुराद को थी. इसलिए उन्होंने ये चीज़ उनके साथ शेयर की थी. कौन सी चीज़, घोड़े वाली बात, और घोड़े पर उनको राइड करने का मौका भी दिया. अब आइए देखते हैं कि आगे इस स्टोरी में होता क्या है. जब ये राय मुराद ने किसको दी, अरम को दी कि भाई हमको एक ही तरह का साउंड करना है, ओके हमको एक ही एक्सप्लेनेशन देना है कि वी वेर राइडिंग दिस हॉर्स सिंस दिस मॉर्निंग, ठीक है, इसके पहले हमारे पास ये हॉर्स नहीं था, ओके हमको एक ही आंसर देना है, हमारे आंसर्स के भी डिफरेंसेस नहीं होने चाहिए. उस पर अरम ने कहा, ऑल राइट आई अंडरस्टैंड वॉट यू आर सेइंग. और उसके बाद वो लोग क्या करते हैं, ही वॉक्ड द हॉर्स, वो हॉर्स को ले करके जाते हैं. कहाँ पर लेके जाते हैं, एट द बैरन ऑफ अ डिजर्टेड वाइन यार्ड. और ये वाइन यार्ड किसका था, वंस अपॉन ए टाइम ये वाइन यार्ड एक प्राइड फार्मर का था जिसका नाम था फेलविजियान. अब यहाँ पर ये जो पुराना सा वाइन यार्ड था, एक बैरन सा वाइन यार्ड था, वहाँ पर उस घोड़े को वो लोग क्या करते हैं, बांध देते हैं, रख देते हैं, और उसके बाद वहाँ से वो लोग जाने लगते हैं. अब वहाँ पर एक चीज़ और बताई गई है कि उस वाइन यार्ड में ओट्स और अल्फला के कुछ ग्रासेस थे, है ना, इन दैट वाइन यार्ड अल्फला के ग्रासेस, अल्फला ग्रासेस थे और ओट्स वेर देयर इन दैट बैरन वाइन यार्ड. ओके नाउ अगेन दे वेर मूविंग टूवर्ड्स देयर हाउस, और वो लोग फिर अपने अपने घरों की तरफ निकल जाते हैं.
when in the midway of their path, वो एक दूसरे से बात करते हैं. दे टॉक विद ईच अदर, दे डिस्कस फ्यू थिंग्स विद ईच अदर. नाउ वॉट आर द थिंग्स दे डिस्कस विद ईच अदर, लेट्स नो कि उनके बीच क्या क्या बातें हुई. ओके, मोराद कहते हैं कि यू सॉ ना हाउ फाइनली आई राइड ऑन द हॉर्स, कितने अच्छे से मैंने उस हॉर्स पर राइड किया. यू नो ना आई हैव अ वे with that horse, just because we have understanding with each other. तो वहाँ पर अरब बोलता है what kind of or what sort of understanding you were sharing, किस तरह की understanding है आप दोनों के बीच मुझे बताओगे. तो वहाँ पर मोराद कहते हैं it's simple and honest, एक प्यारा सा simple सा और सच्चा सा understanding है. उस पर अरब कहते हैं hope, मैं भी सेम होप, आई विल ऑल्सो हैव द सेम वे ऑफ अंडरस्टैंडिंग विद द हॉर्स इन फ्यूचर. होप, मैं ये आशा करता हूँ कि मेरी भी सेम अंडरस्टैंडिंग उस घोड़े के साथ हो जाए, बिकॉज जो आज हुआ वैसा दोबारा ना हो, इसलिए वो इस तरीके से अपनी बातें कर रहे थे. और ये कहते हुए वो लोग अपने घरों की तरफ निकल जाते हैं. नाउ अरम रीच्ड एट होम, और उसके बाद ही हैड इज हर्टी ब्रेकफास्ट. हर्टी वर्ड जो ये यहाँ पे यूज़ हुआ है बिकॉज आज का जो अरम का दिन था, इट वॉज ऑसम, इट वॉज वेरी वेल, इट वॉज सो नाइस. इस वजह से वो अपने ब्रेकफास्ट को बहुत इन्जॉय कर रहा था, बहुत मज़े से वो अपने ब्रेकफास्ट को खा रहा था. आज का उसका ब्रेकफास्ट सबसे अच्छा ब्रेकफास्ट था, उसको ऐसा फील हो रहा था, बिकॉज आज का उसका जो डे था वो बहुत ही खूबसूरत था, क्योंकि आज उसका जो ड्रीम था वो कहीं ना कहीं फुलफिल हुआ था. नाउ नेक्स्ट सीन आता है. इस सीन में दिखाया जाता है कि जो अंकल खोसरोव हैं, वो जो है अरम के घर पे आते हैं. अंकल खोसरो केम फॉर कॉफ़ी एंड सिगरेट्स इन अरम्स हाउस. वो अरम के घर पे आते हैं और उनकी मम्मा जो हैं वो उनको कॉफ़ी और सिगरेट्स देती हैं. ही सैट ऑन द पार्लर, पार्लर इज़ द सिटिंग एरिया, जैसे कि आपके घर में हॉल होते हैं वहाँ पे सोफ़ाज लगा होता है या चेयर्स लगे होते हैं, जो सिटिंग एरिया है उसे पार्लर कहा जाता है. सो वो जो अंकल खोसरोव है, ही सैट ऑन द सिटिंग एरिया ऑन द चेयर, और वहाँ पर वो अपनी कॉफ़ी का मज़ा लेते हैं एंड वहाँ पे वो अपने सिगरेट को सिप करते हुए क्या ओल्ड कंट्री के बारे में सोचने लग जाते हैं. ही वॉज जस्ट थिंकिंग अबाउट हिज ओल्ड कंट्री, कि पहले हम कहाँ रहते थे, हम कैसे थे, नाउ डेज हम कैसे हैं, व्हाट हैपेंड ड्यूरिंग दीज डेज, इस तरह के कुछ चीज़ों के बारे में ही वॉज थिंकिंग अबाउट, है ना. सो ही वॉज थिंकिंग अबाउट ऑल ऑफ दीज थिंग्स. नाउ द सेकेंड अराइवल came to Aram's house, and the second arrival was John Byron. He is a farmer. He was an Assyrian man. मतलब वो किसी दूसरे देश के आदमी थे, but because of loneliness he learned Armenian. Now Armenian is a language, ठीक है. तो just because of loneliness उन्होंने ये language सीख ली so that he can talk with someone, some people nearby around him. So that's why he learned the language. Now he just came and asked for the same cigarette and coffee. Aram's mother offered him and gave him the same things what he asked for. After taking this, he started crying in telling about the things what he want to share with them. He said ki from 1 month my horse is lost, I don't know where it is. वो कहते हैं कि एक महीने से मेरे सफ़ेद कलर का घोड़ा गुम हो गया है. माय वाइट हॉर्स हैज़ लॉस्ट, मेरा सफ़ेद घोड़ा गुम हो गया है. बट आई डोंट नो वेयर इट इज़, वो कहाँ है मैं नहीं जानता. एंड ही वॉज सो सैड, ही वॉज शेयरिंग हिज सैडनेस. बाय लिसनिंग दिस क्या हुआ, जो अंकल खोसरोव है ही गॉट सो एंग्री. वो कहते हैं वॉट हैपन, What happened if you have lost your horse?
Is anything harmed to you or your horse? Nothing. इतना बड़ा देश हम खो चुके हैं. We had lost our land and you are thinking only about a horse? What kind of person you are? वो इतना कहकर इतना नाराज हो गए, उन पर जोर से चिल्लाए. Nothing will happen. Nothing can harm it. Keep it aside. We have lost our land. हमने हमारा land खो दिया है और अभी भी तुम एक horse के पीछे इतना सोच रहे हो. आइए अब देखते हैं कि आगे इस स्टोरी में क्या होता है. Till now students, you came to know about the story that Uncle Khusro got irritated and shouted on him and said, It's no harm. Let it go. Why are you worrying about it all? We have lost our motherland and you are still worrying about a horse only? He had his hearty breakfast. Hearty word जो ये यहाँ पे use हुआ है because आज का जो आरंभ का दिन था, it was awesome. It was very well. It was so nice. इस वजह से वो अपने breakfast को बहुत enjoy कर रहा था, बहुत मज़े से वो अपने breakfast को खा रहा था. आज का उसका breakfast सबसे अच्छा ब्रेकफास्ट था, उसको ऐसा फील हो रहा था बिकॉज आज का उसका जो डे था वो बहुत ही खूबसूरत था, क्योंकि आज उसका जो ड्रीम था वो कहीं ना कहीं फुलफिल हुआ था. नाउ नेक्स्ट सीन आता है. इस सीन में दिखाया जाता है कि जो अंकल खोसरोव हैं वो जो है अरम के घर पे आते हैं. अंकल खोसरोव केम फॉर कॉफ़ी एंड सिगरेट्स इन आरम्स हाउस. वो आरम के घर पे आते हैं और उनकी मम्मा जो है वो उनको कॉफ़ी और सिगरेट्स देती हैं. ही सैट ऑन द पार्लर. पार्लर इज़ द सिटिंग एरिया. जैसे कि आपके घर में हॉल होते हैं, वहाँ पे सोफ़ाज लगा होता है या चेयर्स लगे होते हैं, जो सिटिंग एरिया है उसे पार्लर कहा जाता है. सो वो जो अंकल खोसरोव है, ही सैट ऑन द सिटिंग एरिया ऑन द चेयर और वहाँ पर वो अपनी कॉफ़ी का मज़ा लेते हैं एंड वहाँ पे वो अपने सिगरेट को सिप करते हुए क्या ओल्ड कंट्री के बारे में सोचने लग जाते हैं. ही वॉज़ जस्ट थिंकिंग अबाउट हिज ओल्ड कंट्री कि पहले हम कहाँ रहते थे, हम कैसे थे, नाउ डेज हम कैसे हैं, व्हाट हैपेंड ड्यूरिंग दीज डेज. इस तरह के कुछ चीज़ों के बारे में ही वॉज़ थिंकिंग अबाउट, है ना. सो ही वॉज़ थिंकिंग अबाउट ऑल ऑफ दीज थिंग्स. नाउ द सेकेंड अराइवल केम टू अरम्स हाउस एंड द सेकेंड अराइवल वॉज जॉन बायरन. ही इज़ अ फार्मर. ही वॉज अ असीरियन मैन. मतलब वो किसी दूसरे देश के आदमी थे, बट बिकॉज ऑफ लोनलीनेस ही लर्न अर्मेनियन. नाउ अर्मेनियन इज़ अ लैंग्वेज, ठीक है. तो जस्ट बिकॉज ऑफ लोनलीनेस उन्होंने ये लैंग्वेज सीख ली सो दैट ही कैन टॉक विद समवन, सम पीपल नियर बाई अराउंड हिम. सो दैट्स वाई ही लर्न द लैंग्वेज. नाउ ही जस्ट केम एंड आस्क फॉर द सेम सिगरेट एंड कॉफ़ी. Adam Aram's mother offered him and gave him the same things what he asked for. After taking this, he started crying in telling about the things what he want to share with them. He said ki from 1 month my horse is lost, I don't know where it is. Wo kehte hain ki एक महीने से मेरे सफ़ेद कलर का घोड़ा गुम हो गया है. माई वाइट हॉर्स हैज़ लॉस्ट. मेरा सफ़ेद घोड़ा गुम हो गया है, बट आई डोंट नो वेयर इट इज़. वो कहाँ है मैं नहीं जानता. एंड ही वॉज सो सैड. ही वॉज शेयरिंग हिज सैडनेस. बाई लिसनिंग दिस क्या हुआ, जो अंकल खुसरो है ही गॉट सो एंग्री. वो कहते हैं वॉट हैपन, वॉट हैपन इफ यू हैव लॉस्ट योर हॉर्स. Is anything harmed to you or your horse? Nothing. इतना बड़ा देश हम खो चुके हैं. We had lost our land and you are thinking only about a horse? What kind of person you are? वो इतना कहकर इतना नाराज़ हो गए, उन पर ज़ोर से चिल्लाए. Nothing will happen. Nothing can harm it. Keep it aside. We have lost our land. हमने हमारा land खो दिया है और अभी भी तुम एक
हॉर्स के पीछे इतना सोच रहे हो। आइए अब देखते हैं कि आगे स्टोरी में क्या होता है। टिल नाउ स्टूडेंट्स यू केम टू नो अबाउट द स्टोरी दैट अंकल खुसरो गॉट इरिटेटेड एंड शाउटेड ऑन हिम एंड सेड इट्स नो हार्म लेट इट गो व्हाई आर यू वरिंग अबाउट इट ऑल वी हैव लॉस्ट आवर मदरलैंड एंड यू आर स्टिल वरिंग अबाउट अ हॉर्स ओनली इन दिस केस अगेन अंकल खुसरो सेड दैट इट मे बी ऑल राइट दैट यू आर अ सिटी ड्वेलर राइट सो यू कैन से लाइक दिस ओनली सिटी ड्वेलर मतलब किसी स्थान पर कुछ समय के लिए रहने आए हुए हैं राइट सो यू आर ए सिटी ड्वेलर सो यू कैन से अबाउट इट ऑन लिसनिंग ऑल दीज थिंग्स जॉन मायर सेड लिसन आई हैव लॉस्ट माई हॉर्स एंड नाउ आई एम हैविंग ओनली सरी सरी जो है घोड़े की जो बग्गी होती है या घोड़े की जो गाड़ी होती है उसे हम कहते हैं जैसे कि आप फिगर में देख राइट सो आई एम ओनली हैविंग सरी एंड विदाउट अ हॉर्स सरी इज नन ऑफ यूज नाउ वॉट आई कैन डू वॉट आई डू आई डोंट इवन नो आई एम सो वरीड अबाउट इट कि वेयर इज माई हॉर्स लिसनिंग दिस अगेन अंकल खुसरो इरिटेटेड एंड शाउटेड ऑन हिम पे नो अटेंशन टू इट एवरीथिंग विल बी फाइन लेट इट बी अगेन जॉन बायरो सेड यू नो टू कम हियर और टू विजिट यू आई हैव टू कम 10 miles आई हैव टू वॉक 10 miles डू यू थिंक हाउ पेनफुल इट इज बाय लिसनिंग दिस अंकल खुसरो सेड ओके यू आर हैविंग लाइक ना सो यू कैन डू इट इट्स नॉट अ बिग डील यू नो इट्स नॉट अ बिग डील इट्स ओके अगेन नाउ जॉन बायरो सेड व्हाट इट्स नॉट अ बिग डील इतनी दूर से आया हूँ आई एम कमिंग फ्रॉम 10 miles यू नो माई लेफ्ट लेग हर्ट्स मेरे लेफ्ट लेग में पेन है आई एम हैविंग पेन इन माई लेफ्ट लेग हर्ट्स ओके इट्स ओके कोई बात नहीं पे नो अटेंशन टू इट अगेन दिस सेंटेंस इज सेड बाय हूम अंकल खुसरो नाउ अगेन ही एडेड ऑन यू नो ही मीन्स जॉन बायरो अगेन ही एडेड ऑन यू नो द कॉस्ट ऑफ दैट हॉर्स इज $60 हाउ मच कॉस्टली इट इज बाय लिसनिंग दिस अंकल खुसरो सेड आई स्प्लिट ऑन दैट मनी मतलब मैं उस पैसे पे थूकता हूँ मुझे नहीं चाहिए ऐसे पैसे मेरे लिए कोई वैल्यू नहीं है बाय लिसनिंग दिस जॉन बायरो द फार्मर गॉट सो एंग्री एंड ही वॉक्ड सो एंग्रीली एंड स्लैम्ड द डोर एंड विच डोर ही स्लैम्ड द स्क्रीन डोर ही वॉज गोइंग एट दैट टाइम अरम्स मदर केम टू हिम एंड He make him understand that he is a gentle person, he is a good person. Don't think too much. वो बहुत अच्छे इंसान हैं वो बुरे नहीं हैं Just because he loves his motherland and he is homesick. And also she added that he is a big person or big man. That's why sometimes he behave like this. By listening all this, John Byro only says and he walked away towards his house. This is all about the discussion between John Byro and Uncle Khosrow. Now at that time Aram was there at that moment and he was listening behind the door each and everything. He rushed towards Morad's house. वो दौड़ के गया कहाँ मोराद के घर गया एट दैट टाइम मोराद वॉज टेकिंग केयर ऑफ अ बर्ड नेम्ड रोबिन रोबिन इज अ काइंड ऑफ स्पीशी ऑफ बर्ड इट इज़ अ डिफरेंट काइंड ऑफ स्पीशी ऑफ बर्ड दैट इज हैविंग रेड ब्रेस्ट एंड द कलर ऑफ द बर्ड इज ब्राउन इन कलर ओके ही वॉज टेकिंग केयर ऑफ द यंग रॉबिन बिकॉज द यंग रॉबिन वॉज हर्टेड ऑन हिज विंग्स बिकॉज द यंग
Robin was hurted at his wings. So he's trying to treat his wings and he's pampering the little bird and he was talking little things with little bird. As Aram arrived Morad's house, when Morad saw Aram, he asked him, "What is it? What is the problem you are having? Why you look so panicked? Tum apne ghabraye hue kyun dikh rahe ho? What is the problem?" Then he told the whole story, the whole matter. John Byrow visited his home and what is the discussion between the Uncle Khosrow and the John Byrow, right? At that time, he said, "Morad, will you promise me?" Morad was question mark, right? What kind of promise you want? He said that, "Please promise me, you will not let him back till I learn how to ride this horse. Tum isko tab tak wapas nahi karoge jab tak main is ghode ko chalana nahi seekh jate." Morad was surprised and he said, "You will never learn how to ride a horse because you are very slow. You know, you are timid. Tum darpok ho. Isliye you will never learn." Again he added on, again Aram added on, "Will you please keep it for 1 year by listening this?" Morad jumped on his feet. He leaped on his feet saying, "What are you saying? Do you want the member related to the Gharo Glenanian family must steal something or behave like this? Kya tum chahte ho ki us tribe से जो कि ऑनेस्टी और ट्रस्ट के लिए मशहूर है उस फैमिली का मेंबर गारो ग्लेनियन फैमिली का मेंबर इस तरीके का बिहेव करे या कुछ चोरी करे? नो दिस इज़ नॉट पॉसिबल एट ऑल ही एडेड ऑन एंड ही ऑल्सो सेड कि नहीं आई विल रिटर्न इट टू हिज ओनर और मैं इसको क्या करूँगा उसके ओनर को पक्का रिटर्न करूँगा. देन एट दैट टाइम What happened? At that time, Aram insisted him, "Please keep it at least for 6 months. Please keep it at least for 6 months." So he said, Why I should keep it at least for 6 months? So that I can ride. Morad get little bit ready for it and he said, "Okay, we'll see what will going to happen." After the discussion about the horse, about to keeping the horse, the Morad took the bird, took the young bird and threw it so that it can fly. But two to three times he was not able to fly. But at third time, the young robin flew straight away in the sky. Now this discussion ended up. Now they made a habit that each and every morning early, they wake up early, and what they did, they used to take the horse from that barren vineyard of Fatveji and they took him for a ride. So finally Morad know how to handle the horse, but Aram was always in a way that he was not finding or he don't know how to handle it, right? What happened to it? When Aram took the horse to ride, always that horse, what it did, that horse leaped on the small trees, grapes vines and grassland and threw him. And after throwing him, the horse ran away. इसका मतलब ये हुआ बच्चों कि हमेशा जब भी उन्होंने एक हैबिट डाल ली थी कि वो सुबह जल्दी उठते थे और उसी वाइन यार्ड से, फतवेजीन की वाइन यार्ड से वो हॉर्स को लेकर के आते थे और रोज़ राइड कर रहे थे, मतलब दे वेर प्रैक्टिसिंग हाउ टू राइड दैट हॉर्स. Now Morad has find his way. Morad ko pata chal gaya tha how to handle that horse. But Aram was not able to handle that horse. Aram ke paas
वो प्रॉपर टेक्निक ही नहीं आ पा रही थी जिससे कि ही माइट बी नोइंग हाउ टू हैंडल दैट हॉर्स, राइट? जस्ट बिकॉज ऑफ इट वॉट हैपन्स एवरी डे, एवरी डे वेन अरम वॉन्ट टू राइड इट, ही सैट ऑन द हॉर्स, जस्ट हॉर्स लीव्ड ऑन द स्मॉल ट्रीज. क्या होता था, जो हॉर्स है छोटे ट्रीज पर लीप करता था, यानी कूदता था, जो है फिर ग्रेप्स की वाइन्स के ऊपर वो कूदता था, एंड ही थ्रू अवे द अरम. वो अरम को क्या करता था, फेंक देता था, एंड आफ्टर थ्रूइंग हिम अवे ही ऑल्सो रन अवे. वो हॉर्स क्या करता था, उसको अरम को फेंक देता था और वो फिर वापस भाग जाता था, किसी और चला जाता था. सो दिस इज़ द थिंग ही ऑलवेज डू, दिस इज़ द थिंग हॉर्स ऑलवेज डू. द अरम होप दैट देर विल बी सम डे दैट ही विल बी ऑल्सो नोइंग द वे टू हैंडल द हॉर्स और टू राइड प्रॉपरली द हॉर्स.